রোগীর পরিজনরা রক্ত নেওয়ার জন্য দাঁড়িয়ে রয়েছে ব্লাড ব্যাংকের সামনে অথচ ব্লাড ব্যাংকের কর্মী নেই এক ঘন্টা ধরে বৃহস্পতিবার সন্ধ্যা সাতটা থেকে রাত আটটা পর্যন্ত এ ঘটনায় বীরপাড়া রাজ্য সাধন হাসপাতালের ব্লাড ব্যাংকের সামনে ক্ষোভে কেটে পড়েন রোগীর পরিজনরা রামঝোড়া চা বাগানের এক ব্যক্তিকে ভর্তি করা হয়েছে হাসপাতালে তাকে রক্ত দেওয়ার জন্য হাসপাতাল থেকে রিকুইজিশন দেওয়া হয় সন্ধ্যা সাতটায় এদিকে বারবার বেলবাজিও দেখা যায় না ব্লাড ব্যাংকের কর্মী নেই কর্মী আসেন রাত আটটায় ওই কর্মীও অবশ্য সংবাদ মাধ্যমের ক্যামেরায় মন্তব্য করতে চাননি তাই তার দেরিতে আসার কারণ জানা যায়নি এ প্রসঙ্গে লঙ্কাপাড়া গ্রাম পঞ্চায়েতের স্থানীয় সদস্য সাগর ছেত্রী কী বলছে শুনে নেওয়া যাক अभी राम जरा का एक पेशेंट है तो वीरपुरा जनरल हॉस्पिटल में एडमिट है उनको ब्लड चाहिए ओपोजिटिव ब्लड चाहिए बार बार पेशेंट पेशेंट के घर घर से फोन आने के बाद हम यहाँ पर आए आए हैं मैं अपना गांव का एक पंचायत मेंबर भी हूँ तो पेशेंट को पेशेंट का जो कंडीशन है अभी उनका देखभाल करना मेरा भी कर्तव्य है तो ब्लड के लिए अभी आया हूँ लेकिन अंदर से मुझे वो फीमेल वार्ड से सिस्टर ने ये पेपर भी दिया हुआ है और ब्लड सैंपल भी दिया हुआ है आ, ये जो ब्लड बैंक है इसमें ऑलरेडी ओ पॉजिटिव ब्लड स्टॉक है टेन प्लस वहाँ पर दिखा रहा है बोर्ड में ब्लड स्टॉक है लेकिन हम लोग यहाँ पर आए हुए एक घंटा से ज़्यादा हो गया लेकिन अभी तक हम लोग को ब्लड नहीं मिल मिल रहा है मतलब ये जो डोर है जो यहाँ पर ब्लड देने का जो डोर है वहाँ पर हम लोग टाइम से खड़ा है एक घंटा से ज्यादा से हम लोग कोई, कोई भी नहीं है बेल बजाया बेल बजाया एक घंटा से बेल बजा रहा हूँ अंदर भी जाके हम लोग देख चुके हैं अंदर भी कोई भी, भी नहीं है एकदम पूरा बंद है ये तो ट्वेंटी फोर आवर्स का सर्विस है खुला होना चाहिए लेकिन अभी सात बजे से हम लोग यहाँ पर खड़े हुए हैं लेकिन अभी आठ बजे आठ सात बज भी गया होगा लेकिन अभी तक पेशेंट का हालत बहुत नाजुक है अगर पेशेंट को अगर इधर उधर कुछ हो गया तो इसका रेस्पॉन्सिबिलिटी कौन होगा ये हमको जवाब चाहिए आपका नाम मेरा नाम सागर छेत्री राम झुड़ा राम झुड़ा अब क्या पंचायत ग्राम पंचायत मेंबर में यही तो दुख का विषय है खून देने के लिए आ रहे हैं लेकिन खून लेने वाला कोई नहीं है स्टॉक में भी है वहाँ पे पेशेंट मर रहा है लेकिन किसी को कोई परवाह ही नहीं है और हम लोग तीन जन आए हैं खून देने के लिए लेकिन स्टॉक में भी है नियम के अनुसार एक पैकेट ब्लड तो यहाँ से पहले देना चाहिए या फिर इमरजेंसी में ब्लड बैंक से उनको सहायता मिलना चाहिए था लेकिन वो भी नहीं मिला और हम लोग खुद देने के लिए आए हैं और यहाँ पे वो सुविधा भी नहीं है एक घंटा डेढ़ घंटा हो गया हम लोग बैठे हैं यहाँ से बेल बजा रहे हैं चारों तरफ से कोई नहीं है पूछने वाला तो ये तो मैंने क्या बोलेगा इसका हालत जिम्मेदार कौन है आप ही लोग डिसाइड कीजिए अच्छा ब्लड बैंक तो ट्वेंटी फोर आवर्स खुला रहता है अभी बंद कोई नहीं है सबाई जाने की ब्लड बैंक का चौबीस घंटा खुला रात दरकार देखते थे कतने की बोलबो कार दायित्व छोड़ এবার ওনাকেই জবাব দিতে হবে আপনার নাম আমার নাম কিসমাস প্রধান বাড়ি দলম